आपने बारिश के समय देखा ही होगा कि आकाश में काफी तेज बिजली चमकती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आकाश में बिजली क्यों चमकती है? नहीं तो जानेंगे आज की वीडियो में। बादलों में जल की काफी नमी होती है। जब वायुमंडल में तेज हवाएं चलती हैं तो बादल आपस में एक दूसरे से टकराते हैं और आवेशित हो जाते हैं, जिनमें कुछ बादल धनावेशित तथा कुछ बादल ऋणावेशित हो जाते हैं। और जब ये आपस में टकराते हैं तो अति उच्च विद्युत शक्ति उत्पन्न होती है। यह बिजली इतनी खतरनाक होती है कि इसकी वोल्टेज 30 करोड़ वोल्ट की होती है। क्या इससे पहले तक ये फैक्ट आपको पता था? कमेंट में जरूर लिखें। और ऐसे ही फैक्ट जानने के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए फैक्ट के साथ।